ले आज फिर आ गया खुद का मैसेज, आज भी नहीं आ रही। ठीक है मम्मी, मैं बना देती हूँ। मम्मी 5 तारीख हो गई, आज भी नहीं आ रही है क्या वो? हाँ बेटा मैसेज तो आया, आज भी नहीं आ रही। अरे यार चलो ठीक है, मैं बनाती हूँ। मम्मी हद ही हो गई, 30 तारीख हो गई, आज भी नहीं आई क्या वो? छोड़ गई है क्या? हाँ बेटा वो तो पिछले महीने ही छोड़ गई थी। मैंने सोचा 1 महीने में तो सीख जाएगी खाना बनाना, इसलिए तो को बताया नहीं। हाँ